स्वागत करछि आपण मानको हमर चैनल गुगु एंड मामास लाइफ इन जापान को। फ्रेंड्स आज होची बुधवार दिन आज सकाळ सकाळ मो मोर ब्लॉग स्टार्ट करछि। एक्चुअली आज सकाळ खरा बहुत जोर से आछि सेति पय आज सकाळ मांदा लागुनी अलसा लागुनी तो मु एबे होची देखि पाथबे आपण मु एबे होची खाया पे बसछि। एक्चुअली ना शीत दिन एमती खरा आसले खरारे बसिक पखाड़ खाया बहुत भल लगे। पखाड़ माने एठी तो बासी पखाड़ सेमती हबनी माने आपण दे भात को पानी पुरे के 3 दिन भी रखिदे बासी हबनी तो बासी पखाड़ाटा से तो सज पखाड़ मिसे के खाले सेटा भल लगे किंतु एतो नाही सेमती तो पुणी शीत दिन बासी पखाड़ खाया पे एते भल लागेनी। शीत दिन टे गरम पखाड़ ता सहित टे दही पकेकी टिके होची आंब कसिया अदा आ टे काकुड़ी पके खाले बढ़िया लगे ना। मु सेमती करके आनची आउ ता सहित करची बड़ी चूरा आ बाइगण भजा आउ टिके घुगुनी थिला सेटा नेकी खाइबी। तापर आमे हेलो ओडिया आमे ओडिया माने ओडिसा रे रहू ओडिसा बाहर रहू कि देश बाहर रहू बोले भी आमे पखाळ खाइबाटा केबे छाड़ीबुनी। मो कथा मु कहूची मोर तो पखाळ होची वन ऑफ माय फेवरेट फूड माने मु सेटा को केबे भी एमती नै आ केबे बहुत लोक अछंती जे माने पखाळ खाआंती किंतु माने कहिया पई संकोच करंती लाज करंती। पखाळ आमे खाउनी पखाळ जाति अलगा आम जाति अलगा मते किंतु सेमती भल लागेनी खाइबाटा पखाळ कने कि तमरो गर्व पखाळ होची ओडिया मानकर कहले ओटा गर्व तो मते सेटा केबे भी खराब लागेनी। मु ओपनली कहे मते पखाळ बहुत भल लागे आ पखाळ सहित जति के आइटम माने अछि हमर माने सेति की आइटम जो माने कुहंती जे पखाळ हमको भल लागेनी सतरे किंतु पखाळ सहित जति के आइटम अछि मते लागेनी जे काहा को भी देले माने इवन कि जापानीज माने भी से माने भी हला जो खरा दिने गोटे गोटे इंडियन रेस्टोरेंट एमती पखाळ मिले से माने जानि चंती वाटर राइस बोली आ भल पांती भी देखौची रहंतो आपन को दही पकेची काकुड़ी आ से जो आंब कसिया अदा पकेकी करची देखाउ आई थिंक देखाउची करची ता सेता होची एटा होची बड़ी चूरा बड़ी खाली मो बड़ी चूरी नहीं बड़ी बादाम चूरीची ता सहित रसुण देची कंचा लंका पियाज और धनिया पत्र देची। बड़ी चूरा बड़ी बादाम चूरा तो समस्त जानथिबे माने कहया दरकार नहीं आ जो माने एमती बड़ी बादाम मिसे के चूरी नांती सम धरे चूरी के ट्राई करंतो देखिबे बहुत टेस्ट लागे किंतु बड़ी रो क्वांटिटी टा टिके अधिक देबे आ बादाम टा बहुत कम देबे किंतु देबे बाकी रसुण कंचा लंका आ पियाज देकी आपण धनिया पत्र भी मु देची आपण देकी करिवे बहुत टेस्ट लागे सेटा स्पेशली पखाळ सहित खाया पई। आपण मानको काहाको मो भले एमती शीत दिने खरारे बसिकी पखाळ खाया पई भल लागे आ पखाळ सहित कोन कोन आइटम भल लागे खाया पे मते कमेंट करके जणेबे त मु बहुत खुशी हेबी। एडी आउ थरे कहि दोछि मु नले पुणी मते कमेंट जदी आसीयो एडा देखंतु एटा मोर होछि राइट हैंड एटा मोर लेफ्ट हैंड मु सेल्फी कैमरा रे वीडियो करछि सेति पे मु राइट हैंड रे खाउछि किंतु आपन को लेफ्ट हैंड वाला लागुथबो त सेति में आउ थरे कहि देली आ गुगु जदी थांता जे संगर दे एमती सज पखाळ खियांता ताले एतकी आइटम भी हेन नथंदा आउरी माने पूरा भर्ती जेथंता 3-4 आइटम एकुटिया को इच्छा हुएनी भी बेसी आइटम करे तापर मते सत कथा हला कि ओपनली कहूँ मुझे सेमती मैंने बेसी बढ़े चुड़ी कहबार नहीं मत सत कथा बड़ी चूरा देदेले भी मुझे पखाड़ खाईदेवी किसी ना खाली आलू भजा भी देदेवे गरम गरम जो सरू सरू कटा होता है आलू टे कंचा लंका पियाज पकईकी भजा हम सेटा पखाड़ देले भी मुझे खाइबी किसी ना मिक्सचर पियाज काकुड़ी देले भी मुझे खाईदेवी सेमती किसी असुविधा नहीं किंतु हाँ मुझे तो वेजिटेरियन नॉनभेज मु बिल्कुल खाएनी मत नॉनभेज बिल्कुल भल लगे भेज उपर जहाँ भी आइटम देवे मुझे खाईदेवी पखाड़ सहित बड़ी चूरा पूरा 2टा लंका देची राग राग लगे सुसा है पखाड़ खाइबनी ता मजा कौन हम सुसा हो एटे पखाड़ खाइब तार गोटे मजा अलग। चलतु मुझे खाई सारे पुणी आपन सहित कथा होची आज आमर गार्बेज डेट अच्छी गार्बेज नहीं तले डिस्पोज करने पड़ो आज मुझे आपन सहित शेयर करी जापान में गार्बेज केमती डिस्पोज करती स्पेशली जो घर जो गार्बेज गुड़ा बाहर जो घर मैला गुड़ाक से गुड़ाक केमती डिस्पोज करती आ सब गुड़ार पुणी क्लासिफिकेशन अच्छी माने आपण बनेबल गार्बेज अलग प्लास्टिक अलग तापर ग्लास अलग कैन अलग एगुड़ा सब अलग अलग अच्छी जो देश माने एते नीट एंड क्लीन आप जुआड़े जी नीट एंड क्लीन तो चलते मुझे खाई सारे खरारे बसिक खाया बढ़िया मजा लगुच पूरा आज पखाड़ माड हम।
कैन और ग्लास गार्बेज आपन एमती सब कन्वीनियंस स्टोर सब स्टोर एमती पॉलिथिन मिल जाए जापान ये पॉलिथिन किणिक आनिक आप रखिथे यहाँ कंपलसरी पूरा समस्त यहाँ आपन घर जी प्लास्टिक वेस्ट बाहर ये देवे ग्लास वेस्ट बाहर ये देवे कैन वेस्ट बाहर टीण जोटा ये देवे आउ सबुड़ाक एका सांगे देवेनि यहाँ गोटे पॉलिथिन किंतु धर प्लास्टिक वेस्ट आप बाहर ये देखो मुझे केवल प्लास्टिक वेस्ट ही देती मोर ये बोतल सब थिला आ जदि ग्लास वेस्ट है ये पॉलिथिन देवे कि अलग अलग करके देवे ग्लास पूरा अलग देवे कैन पूरा अलग देवे प्लास्टिक वेस्ट बाहर प्लास्टिक भी पूरा अलग देवे आज प्लास्टिक वेस्ट डेट ना कि घर बाहर जी मुझे पॉलिथिन पूरे रखी देती सबू गार्बेज गोटे गोटे डेट थाए से डेट रे आपन नहीं तले गोटे जगह अच्छी जो रखा पड़े मुझे देखी जगह से नहीं रखिए आज यार डेट ना से आज नहीं जीविनी आज हूँ बर्नेबल गार्बेज डेट अच्छे मुझे देखा आपको से नहीं मत तले नहीं रखापी पड़ो ये देखो यहाँ हूँ बर्नेबल गार्बेज पॉलिथिन टा बर्नेबल गार्बेज माने जो गार्बेज जोड़ा कि माने पोड़ी दिया जाए पोड़ी जाए सहजरे से गुड़ा बर्नेबल गार्बेज लाइक आम घर जी डेली वेस्ट बाहर परिवा चोपा है कागज है किसी खाଇବା जिनस है एमती टाइप जोड़ा कि माने पोड़ी जीव जोड़ा कि नष्ट हो सहजरे से गार्बेज गुड़ाक आप एमती पॉलिथिन पूरेबे जापान पूरा स्ट्रिक्ट रूल माने यहाँ समस्त ये रूल टाक फॉलो करती बाकी रहा कि आप देखुवे रास्ता घाट भी पूरा नीट एंड क्लीन कारण है कि जापान सबुआड़े गोटे गोटे बड़ बड़ डस्टबिन भी थाए लाइक बर्नेबल डस्टबिन बर्नेबल ग्लास डस्टबिन प्लास्टिक वेस्ट डस्टबिन सब अलग अलग डस्टबिन थाए आप धर कौटे गोटे कौन किणिकी पीले धर से बोतल किणिकी पीले तार वेस्ट बाहर से पाखापाखि देखिए आप डस्टबिन थी जब पकेबे जदि आप गोटे किसी गोटे माने जमी आम कुरकुरे किणिकी खाते से टाइम आप किसी चिप्स फिप्स किणिकी खाइले तो से बर्नेबल गार्बेज थी पाखापाखि डस्टबिन थी आप पकईकी आसबे आ सब स्टोर गुड़ारे भी सेमती थाए 3-4 भेराइटर डस्टबिन थाए आप पकईकी आसपारे जदि आप इनकेस जदि कौटी किणिकी खाई डस्टबिन नाही ताहले आपण कौन करेंगे आपण निजे ही धरिकी आसबे घर को आपण घरे आनिकी डस्टबिन रे पकेबे किंतु बाहर कोउठ भी आपण पकई पारिबेनी जापान रूल है कि निज मैला निज सांगरे धरिकी चलो रास्ता घाट रे कि कोउठी अन्य कोउठी पकेबनी आउ कि अपरिष्कार करबनी सेटा होची जापान रूल तो आज सेमती बर्नेबल गार्बेज डेट अछि मु मोर बर्नेबल गार्बेज को नेकी तळे रखिबी चलो हम आपको देखिबी बर्नेबल गार्बेज हम कोउठी रखू केमती डिस्पोज करू सबू घर मान अलग अलग थाए आम बिल्डिंग टा 8 फ्लोर बिल्डिंग आम बिल्डिंग पर्टिकुलर गोटे जगह तले बर्नेबल गार्बेज डिस्पोज गोटे जगह अच्छी से रखिक आसबी आपको देखिए चलते जा देखो यहाँ हूँ गार्बेज डिस्पोज जगह ये गार्बेज डिस्पोज करके गोटे गेटा लगे जावाई पड़ो ना पक्षी पक्षी कि बिलई कि कुकुर पशिजे जदि पुणी चारिपट अपरिष्कार हम से पकईकी जाती ये भी प्लास्टिक वेस्ट पका हुए ये भी ग्लास वेस्ट पका हुए सब ये ही पका हुए लक करके जावाई पड़े देखो समस्ते देते आज बर्नेबल गार्बेज डेट अच्छी बोली ये आपको देखो देखो यहाँ हूँ आम बिल्डिंग कॉरिडोरटा मुझे आपको देखली देखो केते नीट एंड क्लीन एपटे आहरी रोचंती एपटा भी देखो केते नीट एंड क्लीन केवल क्लीन करने जड़े आसती सबुदिन सकाळु आसिक क्लीन करके जाती जो कि आम सालेरी पर मंथ 5000 आमको आमर कटे देवाई पड़े आमको समस्त सेमती होता है बिल्डिंग जो मैंने रोथे समस्त सेमती पर मंथ 5000 कटुव अकाउंट रू देखो आज गार्बेज डेट अच्छी बोली रास्ता घाट भी केमती सफा कर देखो यहाँ म्यूनिसिपालिटी वर्कर आसिक रास्ता को पूरा पाइप मारिक दौरान आई थिंक देखिपे आप गच हाँ देखा देखो रास्ता को पाइप मारिक दौरान मोर फेस पैक बनाऊली तो भाविली आपको सहित भी शेयर कर दिए देखो मुझे कौन कौन नहीं फेस पैक तो समस्ते जानी आजिकल यूट्यूब भी सब नेचुरल फेस पैक सब बहुत गुड़ा वीडियो भी अवेलेबल होती समझते जानी नॉर्मली तथापि मुझे भाविली मुझे जोटा यूज कर सहित शेयर कर दिए बोली ये देखो मुझे कौन कौन नहीं यहाँ नहीं मो बेसन आईटी मुझे कोकोआ पाउडर बदल आप चाहिए कॉफी नहीं पारे मुझे कॉफी भी निए मो पाखे ना बर्तमान से मुझे आठी मुझे मेथी पाउडर मेथीटा को गुंड करके नहीं ब्राउन सुगर टा नहीं देखो
ब्राउन सुगर टा मुझे आपड़ जा बदल में व्हाइट सुगर भी नहीं पारे सुगर को टिके क्रॉस करके नहीं जो मोटा दाना थी मुझे डायरेक्ट नहीं आमर ये एमती सरु दाना वाला सुगर मिले ब्राउन सुगर टा जापान व्हाइट सुगर मिले ही नहीं ब्राउन सुगर ही मिले मुझे नहीं सुगर टा टिके स्क्रब टाइप काम कर ग्लाइकोलिक एसिड बहुत अच्छी ना सुगर रे सेटा हूँ गुड एक्सपोलेंट काम कर जोटा कि डेड सेल रिमूव कर हेल्प करे आउ एटा मेथीटा तो समस्त जानते मेथीटा हूँ आमर जो ब्लैक स्पॉट कमेबार हेल्प करे मेथीटा बहुत भल आ कोकोआ पाउडर भी सेमती गोटे आंटी एजेंट कॉफी पाउडर आप भी नहीं पारे ता बदल में बेसन तो गोटे नेचुरल क्लींजर हलदी भी सेमती एटा हूँ आंटीसेप्टिकटा हलदीटा आ स्किन कलर को फेयर कर भी हलदीटा हेल्प करे हलदी तो से मुझे आपण बदल में चाहिए भी अन्य किसी नहीं पारे एमती कौन करे ना एमती पूरा मिक्स करके गोटे एयरटाइट डबार पूरे रखी दिए जोटा कि मुझे रेगुलर यूज करे फेस वाश मुझे बहुत कम यूज करे ता बदल में एगुड़ाक ही यूज करे आ हलदी जोटा आप यूज करेंगे ना से हलदीटा आप ट्राए करेंगे किचन हलदी न यूज करने किचन हलदीटा कौन हुए कि जो पैकेट हलदी आम किणिकी आनती से कौन हुए कि कलर बेसी दे था माने क्वालिटी एत भल न था आपड़ जदि पारे हलदी डायरेक्ट जो किणिकी गोटा हलदी पाउडर करके रखिपारे नहीं तो आजिकल ऑनलाइन भी इजिली अवेलेबल होची वाइल्ड टर्मरिक से जिनसा से टर्मरिक पाउडर आपन आनिक यूज करूँ जो कस्तूरी हल्दी जोटा से यूज करूँ से बहुत भल किछि नहीं तो नॉर्मली आपन किछि नहीं किछि किनिबा दरकार नहीं केवल से कस्तूरी हल्दी सहित आपन बेसन गोलेकी एमती गोटे डब्बारे पूरी रख दियंतु आ चीनी आ कॉफी ये 4टा इंग्रेडिएंट्स आप रखी दियंतु नहीं तो खाली हलदी बेसन एमती गोलेकी रख दियंतु जदि आपको अलसुआ लगुच माने जदि एमती आम भाया जो सब घर काम करके वर्किंग लेडीज जो मैंने हेले भी से माने एमती डब्बारे पूरी रख देथांतु आपन तो जेतेबेले भी बाथरूम जिबे धर गाधेबा पई फेस वाश बदल में एटा टिके हाथ में नहीं जिवे नहीं कि पानी पकईकि मुहर टे लगेदेवे लगे मुह धोईदेवे देखो मोर फेस पैक रेडी होगा आउ गोटे जिन रुहतु मुझे देखा आपको तो देखो यहाँ हूँ सोपटा ये सोपटा मुझे बनई तो यूट्यूब रे इजिली अवेलेबल आप तार प्रोसीजर पाइबे केमती बना होची जदि आपण माने कहिबे भी मु एटा देखैबी बनेकी केमती मु बनाउची कोन कोन पके मु एटा मु लगाए गाधिला बेले आपण माने भी जदि एमती बनेकी लगे परिबे बहुत भल एटा स्किन पाई बहुत भल एबे मु ठाकुरंग पाई भोग बनेबी भोग माने एमती डेली भोग जोटा लगा जाए ठाकुरंग को से भोगटा बनेबी एक्चुअली जापान में तो एमती किछि बाहर किणिकी भोग लगेया पाई हमको पॉसिबल हुएनी खाली फ्रूट्स छड़ा आ सब भी फ्रूट्स लगे इच्छा हुए सब भी फ्रूट्स अवेलेबल हुए तो से कौन करे ना ठाकुर निजे घर ही भोग बनईकी गोटे डबारे पूरी रखी थाए से भोग लगो डेली तो आज मुझे भोगटा बनईबी मुझे कौन करे कि जापान हूँ खसा मिले खसा बहुत यूज करती जापानीज खसार गोटे हूँ सॉस टाइप बनाती से सालाड ड्रेसिंग रे भी पकाती एमती नॉर्मल खाइबार यूज करती खसा आम आड़े जमी कला खसा मिले से टाइप कला खसा भी मिले आउ चोपा छड़ा खसा भी मिले मुझे सब चोपा छड़ा खसा नहीं आसे देखो देखो ये चोपा छड़ा खसा मुझे नहीं आसे सब कौन करे ना गुड़े मुझे पागिकी गोटे डब्बारे पूरेकी रखी दिए एबे जस्ट गाधे के आसली रोसई सरला तो गैस पोछि देता आउ तो गैस रे किछि रंधा हेनी आ ठाकुर को भोग बनवाई मुझे गोटे अलग जगह रखीदे सहित एमती काठर गोटे खड़िका रखीदे तो से सब ठाकुर को भोग बनाए ये किसी भी बनाएनी नॉर्मल आमर खाइबा किसी बनाएनी जापान में गुड़ मिले किंतु से गुड़टा आम एरिया गुड़ भाई टेस्ट लगे तो जिते बड़े मो पाखे न था इमरजेंसी हेले मो से गुड़टा आनिक यूज करे ना मुझे आमर इंडियन स्टोर जो आम मंथली आमर ग्रोसरी मगाऊ से मुझे गुड़ मगेकी रखी थाए देखो आपन को एटा देखो क्यूब एमती क्यूब एमती हूँ पाउडर भी आसे किंतु मुझे क्यूब किणिकी रखी थाए एमती हेले मते सुविधा हुए अनुमान करके केतेटा पकेले हेजिबो सेमते आ ए गुड़टा भी बहुत टेस्ट लगे तो से मुझे गुड़ मगे रखी थाए एटारे मु ठाकुर भोग बनाए आउ नहले तो किछि फेस्टिवल पूजा पर्व किछि हेले पिठा पुर करने पिठापणा बनवाई रखी थाए से मगेकी से टिके जुआणी पकेबी आपण ये खसा जो पागिबा जिनस लाइक मुआ करंतु नले एमती जो खसार पाग करंतु टिके एमती जुआणी को देखो देखंतु जुआणी को एमती हाथ रे टिके एमती क्रॉस करके पकेले तार टेस्ट भल लगे
गुजराती देवी गुजराती टेस्ट भी भल लगे देखो पाखर देखा गोटा के सुंदर देखा कलर से खसा आड कर दूची खसा पाग आप चाहिए एमती भी रखिपारे ना लडू भी करें मुझे लडू करी डायरेक्ट एमती रखीदेवी किंतु टेस्ट बहुत भल लगे आपण मैंने जो मैंने भी ठाकुर को भोग लगे चाहते एमती खसा नहीं आसवे खसा कमती गुड़ में पागिक रखिपारे टे ठंडा हो जाओ ठाकुर को भोग जगह ट्रांसफर करदेवी तो मुझे लंच करी लंच कर सारापर शोई भी रेस्ट नहीं भावुची देखिया जदि आज कल आप सहित सेयार करी ना संध्या बेले गुगु आसतु पुणी आप सहित कथा हो गुगु आसीगले ऑफिस रु आज गुगुटे जल्दी पलि आसती जो दिन एमती सप्ताह जो गुगुटे जल्दी पलि आसती दिन टाइम मिले आम सत्संग करदे दिन गीता टे पढ़ी दिखती भागवत पढ़ी दिखती तो आज भी आम सत्संग कर भावुँ यत्करोसि यदश्नासि यज्जुहोसि ददासि यत् यत्तपस्यसि कुन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम्। हे कुंती पुत्र तुम्हें जहाँ सब कर जहाँ सब खाओ जहाँ सब अर्पण कर तुम दान कर पुनश्च जो तपस्या तुम्हें कर ये समस्त मत अर्पण कर। अर्थ है यही प्रकार यह प्रत्येकंकर कर्तव्य जे जीवन को ए प्रकार गठन करने को हेबो जेपरिक प्रत्येक क्षेत्र में प्रत्येक अवस्था भगवान को स्मरण करने को हेब भूली जावाक पड़ो ना। प्रत्येक व्यक्ति को शरीर और आत्मा को रक्षा करने निमित्त कार्य तो निश्चय करने को हेब जेठा भगवान श्रीकृष्ण कहते जे प्रत्येक कार्य होगा उचित बंचापी प्रत्येक को किसी ना कि खाइबा पड़ो तेणु कौन कर श्रीकृष्ण खाद्य को अर्पण कर भगवान को खाद्य अर्पण कर भगवान को अर्पित खाद्य अवशेष व्यक्ति को ग्रहण करने को पड़ो। जेकोसी सभ्य व्यक्ति को किसी व्रत विधि पालन करने को हेब किसी तपस्या करने को हेब भगवान कहते मो कर यह अर्चना कहुए। ताले आपण आम चैनल माध्यम टिके गीता पठन है आपण मैंने भी आशा कर शुणी थे भल लगी एमती भगवान कथा शुणिले पढ़िले आलोचना कले बहुत भल लगे गोटे पीस लगे नहीं कुनो तो ताले चलतु आगु आमर आहरी टाइम लगे पूजा अच्छी ताले आज ब्लॉग टा ये एंड कर देखा आप सहित गोटे नुआ ब्लॉग रे से रोचु। जय जगन्नाथ।